قرآني نبض حياتي، قرآني طهر ذاتي، قرآني عصمة أمري، قرآني طوق نجاتي. قرآني نبض حياتي، قرآني طهر ذاتي، قرآني عصمة أمري، قرآني طوق نجاتي. آيات الله حمتني، غمرتني بالبركات، تحفظني من همزات الشيطان ومن زلاتي. آيات الله حمتني، غمرتني بالبركات، تحفظني من همزات الشيطان ومن زلاتي. نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. مل جل کر رہتے ہوئے انسانوں کے درمیان بہت سے واقعات پیش آتے رہتے ہیں، واقعات سے ہی خبریں بنتی ہیں، لوگ خبریں بیان کرتے ہیں، اور بعض اوقات وہ خبریں کچھ سے کچھ بن جاتی ہیں جن میں حقائق تبدیل ہو جاتے ہیں. کئی دفعہ ایسا بھی ہوتا ہے کہ ایک معمولی سا واقعہ غلط بیانی کی وجہ سے، تحقیق نہ کرنے کی وجہ سے ایک سنگین حادثہ اور ایک سنگین واقعہ بن جاتا ہے. اس لیے ہمارے دین نے ہمیں سکھایا ہے کہ ہم کوئی بھی بات دوسروں تک پہنچانے سے پہلے اس کی تحقیق کر لیں. قرآن مجید سورۃ الحجرات کی آیت نمبر 6 میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، یا ایھا الذین آمنوا ان جاءکم فاسق بنبأ فتبینوا ان تصیبوا قوما بجہالۃ فتصبحوا علی ما فعلتم نادمین. اے ایمان والو، اگر کوئی فاسق تمہارے پاس کوئی خبر لے کر آئے تو اس کی تحقیق کر لیا کرو، ایسا نہ ہو کہ تم نادانستہ کسی قوم کا نقصان کر بیٹھو، پھر تمہیں اپنے کیے پر پشیمانی ہو. اس سے پتہ یہ چلتا ہے کہ اسلام ہمارے اندر تحقیقی مزاج دیکھنا چاہتا ہے. ہمیں لوگوں کے متعلق، ان کے اعمال سے متعلق جلد بازی میں رائے نہیں بنانی چاہیے، خصوصاً کسی بری خبر کے موقع پر. ایسا واقعہ جس سے کسی کی بدنامی ہو سکتی ہو، یا ایسا واقعہ جس میں دوسروں کو نقصان پہنچ سکتا ہو، اس معاملے میں مزید تحقیق کی ضرورت ہوتی ہے. اس لیے مومن ہمیشہ سمجھداری سے کام لیتا ہے. اس آیت کا پس منظر کچھ یوں بھی بتایا گیا ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ولید بن عقبہ بن ابی معیط کو بنو مستلق کی طرف بھیجا تاکہ وہاں سے صدقات وصول کریں. جب ان لوگوں نے یہ سنا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا قاصد ان کے پاس آ رہا ہے، تو وہ سب ان کے استقبال کے لیے باہر نکلے. ولید ان کو دیکھ کر گھبرا گئے اور سمجھے کہ شاید وہ مقابلے کی غرض سے باہر آئے ہیں، اس لیے وہ آدھے راستے سے ہی واپس آ گئے. یہ بات جب بنو مستلق کے لوگوں کو پہنچی تو انہیں پشیمانی ہوئی. اتنے میں ولید نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس پہنچے اور انہوں نے آپ کو ان کے ارادے کی خبر دی. بہرحال بنو مستلق کا وفد نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس پہنچا اور انہوں نے بتایا کہ ہمیں اس بات کی پریشانی ہوئی ہے کہ آپ کا قاصد واپس لوٹ گیا ہے، کہیں ایسا نہ ہو کہ آپ کو ہم پر غصہ آیا ہو اور آپ نے قاصد کو واپس بلا لیا ہو. اس اثنا میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم بھی اس خبر کی بنا پر ان کے خلاف جنگ کا ارادہ کر رہے تھے. بہرحال بات واضح ہونے پر معاملہ رفع دفع ہو گیا، لیکن اللہ سبحانہ وتعالی نے قرآن مجید میں ان کا دفاع کرتے ہوئے یہ آیات نازل فرمائی کہ اے ایمان والو، جب تمہارے پاس کوئی خبر لے کر آئے کوئی فاسق، تو تم اس کو اچھی طرح جانچ پرکھ لیا کرو، یعنی صرف ایک طرف کی بات سن کر کوئی فیصلہ نہ کرو، کہیں ایسا نہ ہو کہ تم کسی قوم پر جا پڑو، ان پر حملہ کر دو یا انہیں کوئی نقصان پہنچا دو اور پھر بعد میں تمہیں اپنے کیے پر کوئی شرمندگی ہو. یہ ایک بہت بڑا اصول ہے جو ہمیں دیا گیا ہے. اس کا تعلق صرف جنگ کے واقعات اور معاملات ہی سے نہیں، عام روزمرہ زندگی سے بھی ہے. ایک موقع پر نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنے ساتھیوں کے درمیان بیٹھے ہوئے تھے کہ ایک خاتون آپ کے پاس آئیں اور کہنے لگی کہ میرے شوہر صفوان بن معطل جب میں نماز پڑھتی ہوں یا روزہ رکھتی ہوں تو مجھے مارتے ہیں. اتفاق کی بات یہ کہ صفوان اس وقت نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی مجلس میں تھے. آپ نے معاملے کی تحقیق کی اور اس سے پوچھا
कि इस औरत की शिकायत किस हद तक दुरुस्त है। वो कहने लगे कि जब ये नमाज पढ़ती हैं तो मैं इनसे कहता हूँ कि एक सूरत पढ़ो और ये दो दो सूरतें पढ़ती और इस तरह इनकी नमाज तवील हो जाती। इसी तरह जब ये रोज़े रखती हैं तो मुसलसल रोज़े रखती चली जाती हैं और मैं एक जवान आदमी हूँ, सब्र नहीं कर सकता। इस पर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस खातून को समझाया और मामला दुरुस्त कर दिया, इस्लाह कर दी। लेकिन आम तौर पर ये तरीका नहीं पाया जाता। हम आम रोज़मर्रा गुफ्तगू में लोगों से कभी बिलमुशाफा, कभी टेलीफोन पर, कभी किसी मैसेज के ज़रिए कोई बात सुनते हैं तो उसकी तहकीक करना ज़रूरी नहीं समझते। आम हालात में तो खबर सुनकर बाज़ूकत हम इग्नोर भी कर देते हैं, लेकिन ख़ास तौर पर अगर कोई शख्स उस बात पर कोई राय बनाना चाहे या कोई फैसला करना चाहे या फिर कोई एक्शन लेना चाहे तो उसके लिए बेहद ज़रूरी है कि वो पहले मामले की अच्छी तरह तहकीक करे और फरीके सानी का भी नुक्ता नज़र ज़रूर जाने ताकि इंसाफ कर सके। ये कायदा घरेलू ज़िंदगी के लिए भी है और इज्तिमाई ज़िंदगी के लिए भी है, वरना इंसान बहुत बड़ी मुश्किल में पड़ सकता है। इसी तरह आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अपनी ज़िंदगी में हम देखते हैं कि बाज़ औक़ात आपने कुछ वाक़ियात की बाकायदा तहकीक की भी और कुछ वाक़ियात पेश आने पर दूसरों को इत्तला भी की। मसलन एक मरतबा एतिकाफ़ के दौरान हज़रत सफ़िया रज़ी अल्लाह ताला अन्हा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मुलाकात के लिए मस्जिद तशरीफ़ लाई। वापसी पर चूँकि रात का वक्त था, आप उन्हें घर पहुँचाने के लिए उनके साथ चलते हुए जा रहे थे, कितने में दो लोग आपके पास से गुजरे तो आपने फरमाया कि ये मेरी बीवी सफ़िया मेरे साथ हैं। उस पर उन्होंने कहा कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हम आपके बारे में कोई बुरा गुमान नहीं कर सकते, लेकिन आपने फिर भी इस बात की वजाहत करना मुनासिब समझी कि कहीं उनके दिलों में कोई बदगुमानी ना आ जाए। इसी तरह हम देखते हैं कि बहुत दफ़ा हम दूसरों के सिर्फ ज़ाहरी रवैये को बग़ैर तहकीक किए दूसरों से आगे बयान करने लगते हैं, ज़िक्र करने लगते हैं, या उसके बाद अपने दिल में कोई बात रख लेते हैं और नाराज़गी का इजहार करने लगते हैं, या हमारी सोच पहले जैसी मुस्बत नहीं रहती और मामला बिगड़ते बिगड़ते बहुत दूर तक निकल जाता है। इसलिए कुरान मजीद की ये आयत हम सब के ताल्लुकात की दुरुस्तगी के लिए नहायत ज़रूरी है कि इस पर अमल किया जाए। इसी तरह हम देखते हैं कि हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के ऊपर जब इल्ज़ाम लगाया गया था, अगरचे बहुत से लोग उसमें शरीक नहीं हुए थे मुनाफिकीन के अलावा, लेकिन चंद एक मुखलिस मुसलमान भी उस प्रोपेगेंडे की जद में आए जो मुनाफिकीन की तरफ से फैलाया जा रहा था। उस पर अल्लाह सुबहानु ताला ने जब हज़रत आयशा की बरात से मुतल्लिक आयात नाजिल की तो उन लोगों पर हद जारी करने का भी हुक्म नाजिल फरमाया। यानी इससे ये भी पता चलता है कि अगर इंसान किसी वाक़े को महज सुन कर उसे आगे बयान कर देता है और उस वाक़े में किसी मोमिन मासूम भोली भाली औरत की इज्जत का मामला होता है तो ये मामला कुछ मामूली नहीं। उस पर अगर कोई किसी पर झूठा इल्ज़ाम ऐसा लगा देता है तो उस पर हमारे दीन में हद जारी करने का हुक्म दिया गया है। इसी तरह वो ख़बरें या वो वाक़ियात जिससे इज्तिमाई अमन में खलल आता हो उनके बारे में भी तहकीक बहुत ज़रूरी है। कुरान मजीद में अल्लाह ताला फरमाते हैं, वइज़ा जाअहुम अम्रुम मिनल अमन अविल खौफ अज़ाउ बिही वलौ रद्दूहु इलर रसूल व इला उलिल अम्र मिनहुम लअलिमहु अल्लज़ीन यस्तंबितूनहु मिनहुम। सूरह अन्निसा आयत नंबर 83। इससे पता ये चलता है, तलकीन ये की जा रही है कि अगर ऐसी कोई खबर हो तो उसको हर एक से बयान करने की बजाय जिम्मेदारों को बताया जाना चाहिए ताकि वो उससे असल हुक्म निकालें या नतीजे तक पहुंचकर फिर उस पर कोई एक्शन लें। फिर इसमें अल्लाह ताला ये फरमाते हैं कि अगर इंसान ला इल्मी में कोई एक्शन ले लेता है तो इंसान अपने ही किए पर नादिम होता है, शर्मिंदा होता है। इसलिए बहुत ज़रूरी है कि उस शर्मिंदगी से बचने के लिए कुछ इंतज़ार करके तहकीक करके बात को आगे बढ़ाया जाए, उजलत से परहेज़ किया जाए। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अत्तअन्नी मिन अल्लाह वल अजलतु मिन अश्शैतान। जल्दबाजी ना करना क्योंकि ये अल्लाह की तरफ से है। यानी इंसान जब ठहर कर समझ कर कोई बात करता है या मामला करता है तो उसमें अल्लाह ताला की तरफ से एक ताईद इंसान को मिलती है, और जल्दबाजी शैतान की तरफ से। इसका क्या मतलब है? इसका मतलब यह है कि शैतान इंसान को जल्दबाजी में मुबतला करके
उसे फिसलाता है और उससे गलत काम करवा लेता है। अगर तो वो मामला किसी इंसान की सिर्फ अपनी जात तक का हो तो भी दुरुस्त नहीं, लेकिन अगर ऐसी फिसलन हो कि जिसके नतीजे में बहुत से लोगों को तकलीफ पहुंच सकती हो और इंसान बाद में एक बड़ी शर्मिंदगी का शिकार हो, तो ज़रूरी है कि इंसान उसमें बहुत एहतियात करे। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बिला तहकीक बात फैलाने से, आगे पहुंचाने से ख़ास तौर पर मना किया है। सही मुस्लिम की हदीस है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, कफा बिल मर कज़िबन अन युहद्दिस बिकुल मा समिअ, कि किसी शख्स के झूठा होने के लिए यही काफ़ी है कि वो हर सुनी सुनाई बात को आगे बयान कर दे। बहुत से लोग जिनके पास ज़िंदगी का कोई मकसद नहीं होता, करने का कोई काम नहीं होता, अपनी ज़ात से भी बेखबर होते हैं, आगे बढ़ने के लिए कुछ मेहनत नहीं करते, तो उनकी दिलचस्पियों का आम तौर पर महवर लोग होते हैं। वो लोगों के मुतल्लिक तजस्सुस करते हैं, टो लगाते हैं, उनके हालात की खबर लेते रहते हैं। फिर अगर किसी के साथ कुछ हसद हो या दुश्मनी हो तो बाज़ औक़ात उसकी छोटी सी बात को भी लेकर बहुत बड़ा बना के मुबालगा आरई करके लोगों के दरमियान फैला देते हैं और इस तरह वो फितने फसाद का एक माहौल पैदा कर देते हैं जिससे बहुत सारे लोगों की ज़िंदगियां जहन्नुम बन जाती हैं। ऐसे में आपने फरमाया कि अगर कोई शख्स ऐसा काम करता है, यानी सिर्फ सुन के कोई बात आगे पहुंचा देता है जिससे उस शख्स की इज्जत को डैमेज होता है या कोई नुकसान पहुंचता है, तो उस बात पर तवज्जो नहीं देनी चाहिए। हो सकता है कि वो बिल्कुल गलत बात हो और वो शख्स झूठा हो। फरमाया ऐसा शख्स झूठा ही होगा कि जिसने मामले की तहकीक नहीं की, क्योंकि उससे बहुत करीब है कि वो झूठ बोलने वाला हो। यानी अगर कोई शख्स ऐसी कोई बात सुनता है जिसके बारे में या जिसकी सदाकत के बारे में या जिसके सोर्स के बारे में उसको कुछ इल्म नहीं, तो उसे चाहिए कि उस वक्त तक खामोश रहे जब तक मामला वाज़े ना हो। अगर वो आगे फैला देता है उस गलत बात को तो ये चीज़ उसको झूठा करार देगी। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मेराज के मौके पर झूठे इंसान का, ख़ासतौर पर जो झूठी खबरों को आम करे, उसका अंजाम देखा। एक तवील हदीस का एक हिस्सा है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुछ लोगों को अजाब होते देखा। उसमें से एक शख्स देखा कि वो बैठा हुआ है और उसके पास दूसरा खड़ा है। जो खड़ा शख्स है उसके हाथ में लोहे का एक आंकस है जिससे वो बैठने वाले के जबड़े को एक तरफ से चीरता है और सर के पीछे तक चीर देता है। फिर वो दूसरी तरफ डालता है और दूसरी तरफ का जबड़ा चीर देता है। इस दौरान में पहला जबड़ा ठीक हो जाता है तो वो पहले को चीरता है। जब तक वो पहला चीरता है तो दूसरा ठीक हो चुका होता है और फिर वो दूसरे को चीरता है, और इस तरह मुसलसल उसके साथ किया जा रहा है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब उस शख्स के अजाब के बारे में पूछा कि उसको ऐसी सजा क्यों दी जा रही है, तो बताया गया कि ये वो आदमी था जो झूठी बातें बयान किया करता था। यानी बाज़ लोग महज अब दूसरों की तवज्जो हासिल करने के लिए या दूसरों का हर दिल अजीज होने के लिए छोटी सी बात के ऊपर मजीद बातें अपनी तरफ से मिला के बढ़ा चढ़ा के बयान करते हैं, तो ये चीज़ उनके हक में सख्त नुकसानदेह हो सकती। कहा कि वो शख्स झूठी बातें बयान करता, इससे वो झूठी बातें दूसरे लोग सुनते, यानी उन्हें भी मज़ा आता। बाज़ अगर लोगों को पता होता है कि कहने वाला झूठ कह रहा है, लेकिन इसके बावजूद कुछ लोग समाउन अलिल कदिब होते हैं, बहुत ज़्यादा झूठ सुनने वाले थे, झूठ सुनना पसंद करते हैं। तो इस तरह उस शख्स की बनाई हुई घड़ी हुई झूठी बातें दूर दूर तक फैल जाती, तो उसको क़यामत तक यही अजाब होता रहेगा। यानी बरज़ख के हिस्से में भी चूँकि सजा जजा का कॉन्सेप्ट मौजूद है, इसलिए क़यामत के दिन तो असल अजाब को इंसान पहुँचेगा, लेकिन इस दरमियानी वक्त में भी उसके साथ तकलीफ दे मामला होगा। इसलिए इंसान को बहुत ज़्यादा मोहतात होने की ज़रूरत है, और किसी को हंसाने के लिए और किसी का दिल खुश करने के लिए और लोगों में मशहूर होने के लिए या अपनी एफिशिएंसी दिखाने के लिए झूठी बातों से परहेज़ करना चाहिए। आम रोज़मर्रा ज़िंदगी में भी झूठी बातें सुनना, बयान करना, आगे फैलाना, मशहूर करना नहायत कबीह फेल है, लेकिन खुसूसन अगर कोई शख्स दीन के मामले में ऐसा कर रहा है तो वो और भी ज़्यादा बुरा है। इस सिलसिले में हम देखते हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सख्ती से इस बात से रोका है कि कोई शख्स आपके जिम्मे वो बात लगाए जो आपने ना फरमाई हो। एक हदीस में आता है, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मन कज़्ज़ब अलैया मुतअम्मिदन
जो मुझ पर जानबूझ के झूठ बोले, यानी जो बात आपने नहीं फरमाई वो आपसे मंसूब करके आपकी अथॉरिटी पर बात करे, उसे चाहिए कि वो अपना ठिकाना जहन्नम में बना ले। यानी सीधी सीधी बात है, दीन का मामला इंसानों का नहीं, उसको ईजाद करने का इख्तियार अल्लाह ने बंदों को नहीं दिया कि वो अपने दिल की बातों को अल्लाह रसूल के नाम से मंसूब करें। और फिर आप देखिए कि आपने ये भी फरमाया, मुझ पर झूठ ऐसा नहीं जैसा कि किसी और पर झूठ बांधना, जो मुझ पर जानबूझकर झूठ बांधता है वो अपना ठिकाना जहन्नम में बना ले। इसी तरह कुरान मजीद के मामले में भी बहुत एहतियात की ज़रूरत है, क्योंकि अगर कोई शख्स ये कहता है कि अल्लाह ताला ने फरमाया और वो बात अल्लाह ताला ने फरमाई नहीं होती, तो ये भी एक बहुत सख्त नुकसानदेह और अजाब से दोचार करने वाली बात है। कुरान मजीद में आता है, वक़द ख़ाब मन इफ्तरा, वो शख्स नाकाम व नामुराद हुआ जिसने इफ्तरा किया, झूठ घड़ा। तो बंदों पर, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, अल्लाह ताला पर झूठ बांधना बहुत संगीन जुर्म है। इसी तरह आम उलमा जो हैं उनके मुतल्लिक भी कोई ऐसी बात कहना जो उन्होंने ना कही हो, या उनसे कोई बात मंसूब करना जो उनके इल्म में ना हो, ये भी दुरुस्त तर्ज अमल नहीं है, क्योंकि इससे उनकी शोहरत ख़राब करने का मौका हो सकता है, जो मज़ीद उस शख्स के लिए नुकसानदेह है जो ये करने वाला हो। अब्दुल्ला बिन मसूद बयान करते हैं कि शैतान इंसानी शक्ल सूरत में लोगों के पास आकर उनसे कोई झूठी बात कह देता है। यानी सवाल ये पैदा होता है कि बाज़ बातें जिनकी कोई बुनियाद नहीं होती वो लोगों में आम कर दी जाती है, मशहूर कर दी जाती हैं, तो इसकी वजह क्या होती है, वो शुरू कहाँ से होती। अगर कोई आपसे बात करे और आपसे पूछे कि कहाँ से सुना है, तो वो हो सकता है कि वो कहे कि फ़लाँ से सुना, और अगर आप फ़लाँ तक पहुँचे और उससे पूछे कि आपने कहाँ से सुना है, तो किसी और का जिक्र कर देगा, हत्ता कि वो आखिर में कहेगा कि हाँ ऐसा शख्स है जिसकी शक्ल से मैं वाकिफ नहीं हूँ, किसी ने मुझे कहा था मुझे याद नहीं। तो जो बात याद ही ना हो तो उसका जिक्र नहीं करना चाहिए। अब्दुल्ला बिन मसूद बयान करते हैं कि शैतान इंसानी शक्ल सूरत में लोगों के पास आकर झूठी बात उनसे कह देता है। लोग मुंतशिर होते हैं, उनमें से एक आदमी कहता है कि मैंने ऐसे आदमी से हदीस सुनी जिसकी शक्ल से वाकिफ हूँ लेकिन उसका नाम नहीं जानता, और इस तरह बात बेबुनियाद हो जाती है। फिर इसी तरह बाज़ोकात बच्चों या ना समझ लोगों की बातों पर एतबार करके जब लोग कोई एक्शन ले लेते हैं तो वो भी तरीका ठीक नहीं, इससे भी बाज़ोकात फसाद हो जाता है। इसमें बाज़ोकात वालिदैन के दरमियान बड़ी बड़ी गलतफहमियां पैदा हो जाती हैं, क्योंकि बच्चे बहरहाल बच्चे होते हैं, उनको समझ नहीं होती, बाज़ोकात वो एक चीज़ की तह तक नहीं पहुँच पाते, उसकी हकीकत को नहीं समझते होते, और वो चीज़ों को अपने ज़बान में या अपने अंदाज में इंटरप्रेट कर रहे होते हैं। इसलिए अगर वालिदैन उनमें से कोई एक दूसरे की बात सुनने की बजाय बच्चे की बात सुनकर उस पर एतमाद कर रहा है, तो हो सकता है कि इससे बहुत बड़ी खराबी लाजिम आ जाए। फिर इसी तरह आज टेक्नोलॉजी की दुनिया है, इसमें ख़बरों के और बहुत से ज़राए हैं, रेडियो टेलीविज़न के अलावा मोबाइल फ़ोन्स पर, इंटरनेट पर बहुत सी बातें आम मिलती हैं। इससे जहां बाकी ख़बरों के फैलने में, यानी दुरुस्त और महक्क बातों के फैलने में आसानी हो गई है, वहां झूठ भी कसरत से फैलाया जा रहा है। इस मामले में भी इंसान को तहकीक करनी चाहिए और सही मानों में हक तक पहुंचने की कोशिश करनी चाहिए। कई दफ़ा ऐसा भी होता है कि मोबाइल पर कोई गलत मैसेज आ जाता है जिसमें मैसेज रिसीव करने वाले का कोई कसूर नहीं होता। मसलन बीवी ने देखा कि शौहर के मोबाइल पर कोई ऐसा मैसेज है जो बहुत ही घटिया किस्म का है, अब वो तहकीक करने की बजाय कि इसकी क्या हकीकत है, वो गलतफहमी का शिकार हो जाती है और घर में एक फसाद डाल देती है और मियाँ पे शक करने लगती है, तो ये तरीका ठीक नहीं। इसी तरह अगर शौहर देखता है कि बीवी के मोबाइल पर कोई ऐसी बात आ गई है जिसमें बीवी का हकीकत में कोई कसूर नहीं हो सकता, क्योंकि आजकल बाज़ोकत अननोन नंबर से मैसेजेस एक दूसरे को रिसीव होते रहते हैं, तो उस सूरत में फौरी तौर पर अगर कोई शौहर गुस्से में आके, गैरत में आकर बीवी को मारने लगता है या फिर तलाक दे देता है, तो इससे पूरा घराना बर्बाद हो जाता है। इन तमाम चीज़ों में तहकीक बेहद ज़रूरी है, ख़ा वो इंसान के अपने नफ्स पर कितनी ही नागवार या बोझल क्यों ना हो।
हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा पर जब तोहमत लगाई गई थी, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत अली और हज़रत उसामा से तहकीक की थी और उनके अलावा हज़रत बरीरा से भी आपने तहकीक की, लेकिन उन्होंने आपके हक में गवाही दी और कहा कि मैंने उनके अंदर कोई ऐसी चीज़ नहीं पाई सिवाय इसके कि वो एक नौउम्र लड़की हैं, आटा गूंद कर रख देती हैं और सो जाती हैं और बकरी आकर उसको खा जाती है। बहरहाल इस मामले में तो अल्लाह सुबहान तआला ने उनके ऊपर इल्ज़ाम की तरदीद में आयात उतारी जिसकी तवक्को हज़रत आयशा ने भी नहीं की थी। वही के ज़रिए उनकी पाकदामनी ज़ाहिर की गई, वो वही जो क़्यामत तक पढ़ी जाती रहेगी इंशाअल्लाह। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में लोगों के अंदर इतना ईमान और अमानत थी कि अगर उनके सामने कोई किसी के बारे में कोई बात कर भी देता तो वो फौरन उस पर यकीन नहीं किया करते थे। इस सिलसिले में काब बिन मालिक अपना वाक्या बयान करते हुए कहते हैं कि ग़ज़वे तबूक के मौके पर जब मैं पीछे रह गया तो तबूक पहुँच कर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मेरे बारे में पूछा, तहकीक की कि काब कहाँ है। तो उस पर बनू सलमा के एक आदमी ने कहा कि ऐ अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उसको उसकी दो चादरों ने रोक रखा है और उसके दोनों किनारों को देखने ने उसको रोका है। मुआज़ बिन जबल ने उस आदमी से कहा कि जो कुछ तुमने कहा है वो अच्छा नहीं कहा। अल्लाह की कसम, ऐ अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हम उनके बारे में सिवाय भलाई के कुछ नहीं जानते, यानी वो एक बहुत अच्छे इंसान हैं। हालांकि वो जिहाद से पीछे रह गए थे, लेकिन ये बात अपनी जगह, मगर उनकी खूबी और भलाई की गवाही उस वक्त भी दी गई जब उनसे एक कोताही सरजद हुई थी। तो हम सब पर भी लाजिम है कि हम ऐसे वाक़यात में, खुसूसन जिसमें दूसरे की इज्जत को नुकसान पहुंच सकता हो, बहुत एहतियात से काम लें और तहकीक कर लिया करें। कहीं ऐसा ना हो कि कोई अमल हमारे लिए दुनिया या आखरत में शर्मिंदगी और रसवाई का हो। अल्लाह ताला हम सब को इससे महफूज रखे। इसके साथ ही हम इजाज़त चाहते हैं। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुह। أعظمها من كلماتي من الرحمن علينا بكتاب من رحماتي قرآني نبض حياتي قرآني طهر ذاتي قرآني عصمة أمري قرآني طوق نجاتي قرآني نبض حياتي قرآني طهر ذاتي قرآني عصمة أمري قرآني طوق نجاتي।